अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल आलिम साहब भोपाली। आज हमारी वीडियो का मौजू है खांसी। खांसी किसी भी तरह किसी प्रकार की हो, खांसी सूखी खांसी हो, बलगमी खांसी हो और जो है काली खांसी हो, और बलगम कितना भी ज़्यादा बलगम आ रहा हो, किस तरीके से भी खांसी हो, खांसी को दूर करने वाला आपको अच्छा फार्मूला हम बता रहे हैं। जिन हजरात को खांसी है, बलगमी खांसी हो या सूखी खांसी हो या काली खांसी हो, तो उनको सबसे पहले क्या करना है, उनके लिए आप उनको लेना है सतोपलादी चूर्ण आता है, सतोपलादी चूर्ण। ये इसको बैद्यनाथ कंपनी भी बनाती है, दूसरी कंपनियाँ भी बनाती हैं, तो आपको अच्छी कंपनी का लेना है सतोपलादी चूर्ण। उसके बाद आपको शहद लेना है। शहद अच्छा होना चाहिए, अगर घर का हो, अपने हाथ से घर का मिल जाता है, आमतौर से देहात के अंदर मिल जाता है, वो हो तो और अच्छा है। अगर ना मिले तो शहद भी कंपनी से अच्छी कंपनी का आपको लेना है। अब इन दोनों का इस्तेमाल उनको कैसे करना है जिनको खांसी है। इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आधा चम्मच से ज़्यादा सतोपलादी चूर्ण किसी कांच की प्लेट के अंदर डाल लें और उसके अंदर शहद मिक्स करके उसको सुबह नहर मुँह खाली पेट उसको इस्तेमाल करना है, और दोपहर में इस्तेमाल करना है, और रात में खाने के बाद इस्तेमाल करना है। 2-3 दिन आपको ये इस्तेमाल करना है। 2-3 दिन के बाद खांसी बिल्कुल आपकी ख़त्म हो जाएगी। अगर ये चीज़ आपको मुयस्सर ना हो, ना मिल सके, तो एक और है जो आमतौर से घरों के अंदर मिल जाता है कि आपको पान लेना है। एक पान लेना है, छोटा अदरक का टुकड़ा लेना है, और उनको जो है कूटना है या उनका अरक निकाल लें। अगर अरक ना निकाल सकें तो उनको ही मिक्सी में या किसी वगैरह में पीस लें। पीसने के बाद में जो है उसके अंदर जो है आप शहद डालें, उसका इस्तेमाल करें, और ये भी 3 टाइम इस्तेमाल करना है, सुबह दोपहर शाम। 2-3 दिन इस्तेमाल करना, आपकी खांसी सही हो जाएगी। सच बात यह है कि जो पहले फार्मूला जो बताया है सतोपलादी चूर्ण, अच्छा फार्मूला है, बेस्ट है खांसी के लिए, बहुत ज़बरदस्त है। आप उसको इस्तेमाल करो, आपको उसका बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। खांसी बहुत तकलीफ दे होती है, रात भर बंदा खांसता खैर खर करता है, अपने आप तो परेशान होता भी है, जो उसके अड़ोस पड़ोसी वो भी परेशान होते हैं। तो आज की हमारी वीडियो का मौजू खांसी था। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आने सूरत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने रिश्तेदारों में ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। और अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आवे तो आप हमसे कॉन्टैक्ट रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9812616183। अल्लाह हाफिज़।